नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्प्रियलटिप्स में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन को आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको अपना अकाउंट को ओपन कर लेना है व्हाट्सएप के। उसके बाद आपको राइट साइड के इस 3 डॉट के कॉर्नर पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद दोस्तों जस्ट आपके सामने कुछ ऑप्शन खुल के आएंगे। सबसे एंड में आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करिए और यहाँ पर उसके बाद कुछ व्हाट्सएप की सेटिंग खुल के आ जाएगी, जैसे अकाउंट, चैट, नोटिफिकेशन, स्टोरेज एंड डाटा। तो सिंपली आप इस नोटिफिकेशन के इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। आप इस नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फर्स्ट में मैसेज नोटिफिकेशन टोन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप इस मैसेज नोटिफिकेशन टोन के इस आइकन पे क्लिक कर दीजिए। ये बाय डिफ़ॉल्ट जो आपने अपने मैसेज टोन जो सेलेक्ट की है वो यहाँ पर ऑलरेडी है। अगर आप इसको चेंज करना चाहें तो दोस्तों आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से यहाँ पर टोन को चेंज कर सकते हैं, या फिर आप अपनी फाइल के अब जो भी आपके गैलरी में जो भी आपने रिंगटोन अपनी मर्ज़ी के हिसाब से सेलेक्ट करनी है, जो भी आपकी गैलरी में रिंगटोन है अलग से, वो आप अपनी फाइल में से भी सेलेक्ट करके आप अपनी मैसेज नोटिफिकेशन में ये टोन को लगा सकते हैं। सेम प्रोसेस वही है। आप थोड़ा नीचे जाइए और यहाँ पर आप ग्रुप नोटिफिकेशन को भी आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपने व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाया है या फिर आपके दोस्त के ग्रुप में आप ऐड है, अगर आप उसकी नोटिफिकेशन को चेंज करना चाहें तो आप उसको भी चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो सेलेक्ट फ्रॉम फाइल का जो ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर आपकी जो पर्सनल रिंगटोन है जो आपने खुद बनाई है या फिर आपने डाउनलोड की है, वो यहाँ से सेलेक्ट करके आप अपनी ग्रुप नोटिफिकेशन पर लगा सकते हैं। और उसके बाद जो थर्ड पे आती है कॉल का। अगर आप व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हैं या फिर ऑडियो कॉल करते हैं, सेम आपको वही प्रोसेस करना है। इसमें भी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से रिंगटोन को सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर सेलेक्ट फ्रॉम फाइल के इस ऑप्शन पे जाके जो भी आपकी मर्ज़ी की जो भी आपने रिंगटोन डाउनलोड की या फिर आपने खुद क्रिएट की है, वो रिंगटोन आप अपनी मैसेज व्हाट्सएप के कॉल पर लगा सकते हैं। तो दोस्तों बस ये 3 सेटिंग थी जिसमें आप अपने ग्रुप व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन को चेंज कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। साथ ही हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।